अगर आपने कैंडल का जादू नहीं देखा है तो आज देख लो, क्योंकि कैंडल आपके बच्चों के लिए किसी वरदान से कम नहीं है। तो हम आपको बताते हैं कैसे। आप बस 2 कैंडल को लेकर उसको ऐसे तोड़ के पैन में डाल दो। आप छोटे कैंडल को भी डाल सकते हो। उसके बाद इसको अच्छे से मेल्ट कर लेना है। जब ये पिघल जाए तब इसके धागे को इस तरह से निकाल कर रख लो। उसके बाद मेल्ट कैंडल को किसी कांच के ग्लास में निकाल लो। फिर उसमें आधा चम्मच विक्स डालकर मिक्स कर लो और ऊपर से धागे को किसी स्टिक के साथ इसमें डाल दो और फिर इसको फ्रिज में रख दो 4 घंटे के लिए। जब ये ऐसे जम जाए तब इसको निकाल लो और इसके धागे को थोड़ा सा काट दो। उसके बाद इसको जलाकर बच्चों के आसपास रख दो। आप देखोगे कि एक रात में ही बच्चों की सर्दी खांसी जुकाम ठीक हो जाएगी। बच्चा कितना भी बीमार क्यों ना हो, ये विक्स कैंडल आपके बच्चों को एकदम स्वस्थ कर देगा और मेडिसिन की भी जरूरत नहीं पड़ेगी। तो आज ही अपने बच्चों के लिए ये विक्स कैंडल बनाओ और ऐसे ही इंटरेस्टिंग कंटेंट के लिए पेज को फॉलो करो।